अस्सलामुअलैकुम जी। तो दोस्तों, इस वक्त हम मौजूद हैं शाहजेब भाई के छोटे से गॉड फार्म पे। छोटा सा इन्होंने सेटअप किया हुआ है बकरियों का, और 3 दिन पहले उनकी बकरी ने बच्चे दिए हैं। आपको मैं शो करवाता हूँ उनका। ये देखें, ये देखें, ये बकरी है। वाह, ये देखें जी, एक ये बकरी जा रही है। उसके अलावा ये 2 से 3 ये बकरियां खड़ी हैं। ये देखें जी, ये बकरियां। और ये उन्होंने घर के हाथे में छोटा सा सेटअप किया हुआ है। ये बकरियों के लिए रात को सर्दियों में उनको बंद करने के लिए जगह बनाई हुई थी। और ये इस टाइम बकरे खड़े हैं कुर्बानी के लिए। एक ये बकरा, एक ये बछड़ा है या बछड़ी, ये नहीं पता। ये देखें, ये हैं जी, ये जनाब शाहजेब साहब। ये इनका छोटा सा आपको गॉड फार्मिंग का सेटअप मैंने दिखाया है। शहर में एक गांव सा बनाया हुआ है हमारा। वैसे शहर में इन्होंने बेसिक जो गांव सा है बनाया हुआ देहात है फिरोजा, लेकिन हमने एक छोटा सा जो है ना गॉड फार्म बनाया है। वैसे ये प्लाट खाली पड़ा था, इन्होंने फिर जो है ना यहाँ पे बकरियां रखना शुरू की हैं। पहले 1-2 बकरियां थी, और उसके बाद अब इन्होंने जो है ना कुछ 10-12 बकरियां जो है इसमें मज़ीद इजाफा किया है। वाइट कलर में। और ये देखें, सामने सेटअप सर्दियों के लिए।